अल्लाह जब देता है तो फिर ऐसे देता है कि आपकी सोच है। देखिए, जब आपने अल्लाह को कोई मामला सौंप दिया तो फिर रिलैक्स हो जाए, फिर वेट करें कि मैंने उस जात को सौंप दिया है जो अल वदूद है, जो बहुत मोहब्बत करने वाला है, जो अल वकील है, बेहतरीन मामलात को चलाने वाला है, जो कि अल कदीर है, बेहतरीन कुदरत रखता है हर चीज में, जो कि अल अजीज है, बहुत पावरफुल है, जो कि अल मुजीब है, बहुत करीब है, सुनने वाला है, जो कि अल फत्ताह है,